आज है 100 न्यू बाइक राइड चैलेंज का 14वां दिन। तो आज अपनी खुशी से बैठ के आ जाते हैं ऑफिस। और भाई ऑफिस आने के बाद एकदम बहुत सारा गाड़ी आने लगता है सर्विस में। उसके बाद 2 बज जाता है तो भाई पहली बार महिंद्रा के घोड़ा लेके चल देते हैं चलाने, वो भी भाई कहाँ, तो हाईवे पे, मेन हाईवे पे। सबसे पहले तो भाई सीट बेल्ट लगाते हैं कि अगर कुछ होगा भी तो सीट बेल्ट होना जरूरी है भाई। उसके बाद भाई हम आ जाते हैं चेवर में वीडियो शूट करने अपने बाइक का। तो यहाँ से भाई एक अजीब सा आवाज आ रहा है, इसको आप सुनिए, पता नहीं किस चीज का आवाज था जिससे काफी ज्यादा अजीब आवाज लग रहा था। यहाँ पे करते हैं हम अपने यूट्यूब के लिए एक बाइक का रिव्यू वीडियो, जिसको आप यूट्यूब पे जाकर देख सकते हैं। फुल वीडियो आ गया, गनगिरी का पूरा डिटेल उसमें रिव्यू है। उसके बाद भाई हो जाता है रात, तो आ जाते हैं ऑफिस में सारे गाड़ी कैसे दिखाते हुए निकल जाते हैं बाहर और चले आते हैं घर।